क्या आप जानते हैं चीन में ऐसे ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं जिन्हें देखकर डर से लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। पहले लोग सोचते थे कि इतनी ऊंचाई पर कैसे जाएंगे, लेकिन चीन की सरकार ने इस डर को कमाई में बदल दिया। उन्होंने पहाड़ों पर मजबूत सीढ़ियां बनवाई ताकि लोग ऊपर तक पहुंच सकें, और जो लोग सीढ़ियां नहीं चढ़ सकते उनके लिए चलती सीढ़ियां यानी एस्केलेटर तक लगा दिए गए। कुछ जगहों पर तो सीधा पहाड़ की चोटी तक पहुंचने के लिए लिफ्ट भी है। अब लोग बिना थके ऊपर पहुंचते हैं और पहाड़ों की खूबसूरती का मजा लेते हैं। इसी वजह से हर साल लाखों टूरिस्ट चीन जाते हैं। और सोचिए, अब इन पहाड़ों से चीन करोड़ों की कमाई कर रहा है। जहां लोग डरते थे, अब वहीं लोग मौज मस्ती करते हैं। क्या आप चीन जाना चाहेंगे? कमेंट में बताएं।